मरहला आता है वो है ख़राद मशीन के ज़रिए बैरिंग बिठाने की जगह बनाई जाती है। ये अभी आप देख सकते हैं, ये बैरिंग बिठाने की जगह इसने बना दी, बैरिंग भी बिठा दिया। अब मरहला आता है बॉडी के अंदर, जहाँ मैग्नेट रिंग बिठाते हैं उसमें चारों तरफ सुराख करने होते हैं। ये अभी भाई सुराख करेंगे। ठीक है, ठीक है। ओके। मेरे टिकटॉक के व्यूवर्स के लिए एक मशवरा है कि भाई आप जो